कि जब ये कॉलोनियाँ बस रही थी, जब खुलेआम तरीके से प्रॉपर्टी डीलर बेच रहे थे और पावर अटॉर्नी करा रहे थे, जीपीओ करा रहे थे, विल करा रहे थे, जब ये सब कुछ हो रहा था तो इस इलाके के जो अधिकारी हैं, चाहे वो डीडीए के हों या एमसीडी के हों या जो जनप्रतिनिधि हैं, वो क्या कर रहे थे? सो रहे थे। इसका मतलब कहीं न कहीं वो खुद मिले हुए थे।